जी अस्सलाम वालेकुम। आज हम जा रहे हैं फैनशॉ डैम फ़िशिंग करने और उसकी थोड़ी सी छोटी सी वीडियो बनाएंगे, मैं आपसे शेयर करूँगा। मेरे साथ शेख साहब फ्राम झंडा चीची, यूनाइटेड स्टेट ऑफ झंडा चीची, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ झंडा चीची, रावलपिंडी। और अच्छा मौसम है, आज बाहर धूप है, काफ़ी गर्मी है। ओके जी, छोटी सी ड्राइव थी, पहुंच गए हैं। और सीज़न के स्टार्ट में इन्होंने $15 का टिकट भी लगा दिया पर व्हीकल। ओके जी, डैम का एरिया स्टार्ट हो गया। ये देखें जी, ये फैनशॉ डैम लंदन ओंटारियो में। बोटिंग भी आप कर सकते हैं और फिशिंग भी कर सकते हैं। काफ़ी बड़ा डैम है, बड़ी पीसफुल लोकेशन है। अगर आपने दिन के लिए आना तो काफ़ी रिलैक्सिंग है यहाँ पे। ओके, यहाँ से फैनशॉ डैम के गेट पे जाएंगे। यहाँ से एक लेफ़्ट टर्न है, हाइड्रो प्लांट लिखा हुआ है, और यहाँ से आप गाड़ी लेके जा सकते हैं, इधर पार्क भी कर सकते हैं। और ये बेसिकली रास्ता है, यहाँ से आपने लेफ़्ट टर्न लेना डैम को क्रॉस करके। यहाँ पे हाल में हिरन वगैरह भी है, बहुत ज़्यादा। ये वाइल्ड लाइफ भी है काफ़ी यहाँ पे, और शायद नज़र आए। ये 42 किलोमीटर का है। अगर आप एक कोने से दूसरे कोने वॉक करें तो इतना बड़ा बना हुआ है। काफ़ी बड़ा डैम है। सीजन कैंपिंग भी होती है पूरे वीक की। ये आगे फिशिंग स्पॉट है। अभी अपना फिशिंग स्पॉट यहाँ पे ढूंढते हैं, क्योंकि दोस्त भी आ रहे हैं और आज वीकेंड है, संडे है, तो रश भी काफ़ी होगा। तो उम्मीद है कि अच्छा स्पॉट मिल जाएगा, फिर आगे आपको दिखाते हैं। और कोई मछली भी पकड़ी जाएगी, उम्मीद है आज। ये रहा डैम, और ये पार्किंग भी मिल गई है। ओके जी, थोड़ी गलती ये हुई है कि हम थोड़ा लेट आए हैं, तो तकरीबन सब स्पॉट्स उनसे हैं वो अभी ऑक्यूपाइड है। तो बहरहाल देखते हैं, इधर अभी स्पॉट मिल ही जाए शायद। लोग बैठे हुए हैं 2-2-3 रॉड लेके। ओके जी, तकरीबन 20 मिनट हो गए, कुछ भी नहीं पकड़ा। ये अरसलान और साकिब ने ज्वाइन किया है, देखें शायद इनकी किस्मत की वजह से मछली पकड़ी जाए। ओके जी, एक मछली आ गई है।
ये अभी हम गोट चॉप्स बारबेक्यू करेंगे। इसको, हाँ इसके ऊपर अभी मसाला लगाएंगे, इसको थोड़ा सा वॉश करेंगे। ये करेंगे, ये है चिकन। ये आपका सामान बारबेक्यू का, इसमें चिकन है, फिश भी है। बंदे हम 4 हैं लेकिन काट देती खाना पूरी बर्बाद कर। उंगल कतेगी में और वन डाउन। थोड़ा इंच पानी है, चटे ना मछलियाँ वसम। ओके जी, बंदा एक जख्मी हो गया। ये भी 3-4 बारबेक्यू से पहले बंदा जख्मी हो गया। स्टार्टिंग किया। ओके जी, अभी गोश्त थोड़ा साफ हो रहा है। चलो, इस छुरी ने एक बंदा ऑलरेडी जख्मी कर दिया। हाँ इसका पैकेट से खोलते खोलते दिखाओ भाई। अच्छा पानी ना मारी ना, थोड़ा मच बेटर। 2 उंगलियां कट्टी, 2 उंगलियां कट्टी कट्टी। बड़ा खूनी बारबेक्यू है ना। ये भी बड़ा मुश्किल होता है अगर एक छुरी से आप 2 उंगलियां इकट्ठी काट दो। कोई आम बंदा नहीं है, ये आम बंदा नहीं है। सही हो गया। अभी क्या बन रहा है? अब ये बनेंगे गोट चॉप्स, और ये तो मैं सारी डालूँगा क्योंकि ये मुकानी है। ये तो चिकन सब इसमें डालेंगे। ऑलमोस्ट रेडी। आओ जी मुलक जी, आलो नालू ना खाओ साजी, मास्टर शेफ लगे नहीं मजे ही नालू ना। ओके जी, रेडी है अभी। हाँ बस इसको मसाला लगा के तो है, इसको थोड़ी देर रखेंगे यहाँ पर बना देता है, और फिर इसको जो है वो ग्रिल पे चढ़ा देंगे। बारबेक्यू बहुत ज़बरदस्त बना है।